अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह। जी भाई अल्हम्दुलिल्लाह। क्या हुआ? क्या हुआ? अरे भाई हमें छींक आई है, हमने अल्हम्दुलिल्लाह बोला है, कुछ कहोगे? अरे भाई आपको छींक आई है, आप अल्हम्दुलिल्लाह बोलिए, उसमें हम मुझे क्या करना है? अरे तुमको करना यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को छींक आए तो उसे चाहिए कि वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे, और जो सामने वाला सुने तो उसे जवाब में यरहमुकल्लाह कहना चाहिए, और उसके जवाब में छींक आने वाले को या हदीकुमुल्लाह कहना चाहिए। समझ में आया? हाँ भाई हमको ये नहीं पता था भाई। यरहमुकल्लाह या हदीकुमुल्लाह।